और माता सीता की भूमि बिहार से मैं त्रिलोक विश्वास, पांडवों की राजधानी जिसको हम कभी इंद्रप्रस्थ के नाम से जानते थे और अब भी भारत की राजधानी दिल्ली के कण कण को प्रणाम करता हूँ। मैं कोई बड़ा शायर और कवि नहीं हूँ, बस मैंने एक कविता लिखी है, बस वही सुनाने आया हूँ। कविता एक बेटिया के जीवन पर आधारित है। कविता कुछ इस प्रकार है कि एक निम्न वर्गीय परिवार में जन्मी एक बेटिया के ऊपर आधारित है। तो उस बेटिया के अंदर एक टैलेंट होता है, कोई भी नाचने गाने पढ़ने का या घर से बाहर जा कर के मतलब कुछ अलग करने का। तो गांव मोहल्ले में जो है कुछ उस प्रकार का साधन नहीं मिल पाता है किसी को भी, चाहे कोई भी हो, तो वो अपने गांव से बाहर जाने का सोचती है, प्रयास करती है। तो उसके ऊपर जो गांव वालों का नज़र रहता है या आसपास के लोगों का नज़र रहता है, जो जिस प्रकार वो दबाने का प्रयास करता है उस बेटी को, तो उसकी चीख को हम लिखे हैं। तो वो बेटिया कहती है कि है बंदी तकदीर किस्मतों की मार से, इस जीवन को छोड़ उड़ जाऊं कहाँ। वो बेटिया कहती है बंदी तकदीर किस्मतों की मार से, इस जीवन को छोड़ उड़ जाऊं कहाँ। वेदना समाज की सही नहीं चाहती, ये गलत सही लेके मैं जाऊं कहाँ। वो बेटिया कहती है कि है बंदी तकदीर किस्मतों की मार से, इस जीवन को छोड़ उड़ जाऊं कहाँ। वेदना समाज की सही नहीं जाती, ये गलत सही लेकिन मैं जाऊं कहाँ। आगे कहती है कि पापी कह नाक काटी जाती है। वो बेटिया कहती है पापी कह नाक काटी जाती है, जो कुछ मैं बोलूँ बहुत कम है यहाँ। आत्मा तरफ खाती है अपनों की बोल से, ये गलत सही लेकिन मैं जाऊँ कहाँ। पापी कह नाक काटी जाती है, जो कुछ मैं बोलूँ बहुत कम है यहाँ। आत्मा तरफ खाती है अपनों की बोल से, ये गलत सही लेकिन मैं जाऊँ कहाँ। मीठी बोली की संसार में अपनों की रवानी कुछ और है। वो बेटिया कहती है मीठी बोली की संसार में अपनों की रवानी कुछ और है। सब तरफ से झेल रही खामोशियाँ, बस आगे की कहानी कुछ और है। मीठी बोली की संसार में अपनों की रवानी कुछ और है। सब तरफ से झेल रही खामोशियाँ, बस आगे की कहानी कुछ और है। खाऊं खाऊं की प्यास बुझा लो जालिमों, खाऊं खाऊं की प्यास बुझा लो जालिमों। बस समय खराब है हिम्मत छोटी तो नहीं, मर चुकी है तकदीर एक परिवार की। तुम बस ताने दोगे कोई रोटी तो नहीं। धन्यवाद। यहाँ तक शुरू से ठीक है। ये लास्ट लाइन है कि वो बेटिया कहती है कि खाऊं खाऊं, फिर से वो बेटिया कहती है कि है बंदी तकदीर किस्मतों की मार से, इस जीवन को छोड़ उड़ जाऊं कहाँ। वेदना समाज की सही नहीं चाहती, ये गलत सही लेकिन मैं जाऊं कहाँ। आया कहती है कि पापी कह नाक काटी जाती है। वो बेटिया कहती है पापी कह नाक काटी जाती है, जो कुछ मैं बोलूँ बहुत कम है यहाँ। आत्मा तरफ खाती है अपनों की बोल से, ये गलत सही लेकिन मैं जाऊँ कहाँ। आया कहती है कि मीठी बोली की संसार में अपनों की रवानी कुछ और है। मीठी बोली की संसार में अपनों की रवानी कुछ और है। सब तरफ से झेल रही खामोशियाँ, बस आगे की कहानी कुछ और है। खाऊं खाऊं की प्यास बुझा लो जालिमों, खाऊं खाऊं की प्यास बुझा लो जालिमों। बस समय खराब है हिम्मत छोटी तो नहीं, मर चुकी है तकदीर एक परिवार की। तुम बस ताने दोगे कोई रोटी तो नहीं। और एक बसंत के ऊपर मैंने लिखा था 2-3 दिन पहले, वो सुनना चाहूँगा। बसंत ऋतु ऋतु। तो ये बसंत के साथ मेरी एक बातचीत है। तो कविता कुछ इस प्रकार है कि हरियाली सी साड़ी और पीला सा चादर, हरियाली सी साड़ी और पीला सा चादर, दस्तक तो दे दी है ऋतु की मादर, ऋतुओं की माता। हरियाली सी साड़ी और पीला सा चादर, दस्तक तो दे दी है ऋतु की मादर। आगे है कि झूमती इठलाती खुशबू फैलाती, झूमती इठलाती खुशबू फैलाती। अंबिया की सुंदर सुनहरी कनवाली, मतलब आम की जो मंजरियाँ होती हैं। झूमती इठलाती खुशबू फैलाती, अंबिया की सुंदर सुनहरी कनवाली। जरा देर ठहरो सभी को बुलाएं, जरा देर ठहरो सभी को बुलाएं। तेरे बच्चे झूमे और नाचे और गाएं। आगे कहते हैं कि सुनी है आंगन और सूना दरवाज़ा,
सूनी है आंगन, जब पतझड़ आती है तो सब कुछ लेकर चली जाती है। सूनी है आंगन और सूना दरवाजा, उसे उसकी सौंदर्य तू वापस लौटा जा। डूबा जाती रौनक बरसात जब आती, डूबा जाती रौनक बरसात जब आती, पसीने की बू से है गर्मी नहलाती। तेरी प्यारी सी तितली तो बच्चों की मीत है, तेरी प्यारी सी तितली तो बच्चों की मीत है। अरे कोयल की बोली तो सचमुच दिल जीत है। जो वसंत की में जो कोयलें जब बोलती हैं, तेरी प्यारी सी तितली तो बच्चों की मीत है। अरे कोयल की बोली तो सचमुच दिल जीत है। और है कि सुखा जाती बगिया तुमसे पहले जो आती, सुखा जाती बगिया तुमसे पहले, पतझड़ सुखा जाती बगिया तुमसे पहले जो आती। मनमोजी है वो तेरे बाद जो आती। नवजीवन का मतलब तालाबों से पूछो, नवजीवन का मतलब तालाबों से पूछो। संबंधों की कीमत गुलाबों से पूछो। सहमे थे जो सर्दी से कृषक महाराजा, सहमे थे जो सर्दी से कृषक महाराजा। उनकी उत्सव तो देखो है उत्सव के राजा। तरसती निगाहें तो दरस दिखा जा, प्रकृति के यौवन है ऋतु के राजा।